हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही अच्छा ट्रिक बताने वाला हूं कि आप जो है अपने नाम का रिंगटोन किस तरह से बनाएंगे, बिल्कुल आसानी के साथ में। और रिंगटोन बनाने के लिए आपको कोई एप्लीकेशन की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, बल्कि आप अपने ही मोबाइल के गूगल से अपना नाम का रिंगटोन बना लेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और जो है अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं कि आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। आप सबसे पहले अपने मोबाइल के गूगल के अंदर चले आइए। देखो, मैं गूगल के अंदर आ गया। अब आपको यहाँ पे लिखना है जिस नाम से आप रिंगटोन बनाना चाहते हैं वो नाम यहाँ पे सर्च कीजिए। तो मैं लिख देता हूँ, मेरा नाम मुनीर है। आपको जिस तरह से बनाना हो वही यहाँ पे लिख देना। मैं लिख रहा हूँ, देखो, हेलो मुनीर, फ़ोन उठाओ। ठीक है दोस्त। इसके बाद में आपको क्या लिखना कि FDMR। अब इसको सर्च कर देना है। तो देखो, इस तरह से आपका नाम का रिंगटोन बन के आएगा। ये जो आपका कलर में लिखा हुआ जो दिख रहा है आपको, ये आपका नाम का रिंगटोन ही है। लेकिन मैं इसको नहीं सुनूंगा, मैं जो लिखा हूँ वो देखो यहाँ पे आया होगा बन के। देखो ज़रा नीचे आने के बाद में देखो दोस्तों, यहाँ पे मेरा नाम का रिंगटोन बन के आ गया है। हेलो मुनीर, फ़ोन उठाओ, आपको कोई याद कर रहा है। तो देखिए मेरा दोस्त, ये रिंगटोन बन के आया। मैं इसको ज़रा सुन के देखता हूँ कैसा मेरे नाम का रिंगटोन सुनने में लगता है। तो इसको दबा के आपको क्रोम के अंदर चले आना है। अब क्रोम के अंदर आने के बाद में आपको सिंपली कुछ नहीं करना, थोड़ा सा अब नीचे आइए। और नीचे आने के बाद में देखो यहाँ पे लिखा हुआ है डाउनलोड हेलो मुनीर, फ़ोन उठाओ, आपको कोई याद कर रहा है। तो मैं इसको सर्च कर लेता हूँ। देखो मैंने दबा दिया इसको दबाने के बाद में आपके सामने में कुछ इस तरह से ऑप्शन खुलेगा। आपको थोड़ा नीचे आ जाना है और देखो यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन लिखा हुआ है। तो आपको क्या करना, डाउनलोड पे दबा देना है। तो देखो मैंने दबा दिया। अब अगर आप यहाँ पर क्रोम अगर यूज़ करेंगे तो क्रोम के अंदर क्या होगा कि आपको सिर्फ सुनने के लिए मिलेगा, डाउनलोड का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो मैं यहाँ पर अपना मोबाइल का ब्राउज़र यूज़ कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको सुनने के लिए भी मिल जाएगा और जो है डाउनलोड का ऑप्शन भी मिलेगा। तो देखो दोस्त, मेरे नाम का रिंगटोन बन के आ गया है। अब ज़रा इसको सुन के देखते हैं कैसा लग रहा है। हेलो मुनीर, फ़ोन उठाओ, आपको कोई याद कर रहा है। हेलो मुनीर, फ़ोन उठाओ, आपको कोई याद। देखिए दोस्त, मेरे नाम का रिंगटोन कितना अच्छा बनकर उधर से आया है और सुनने में भी बहुत अच्छा लग रहा है। आप भी इसी तरह अपना नाम का रिंगटोन बना सकते हैं, मनपसंद रिंगटोन। अब इस रिंगटोन को गैलरी के अंदर सेव करने के लिए आपको क्या करना है कि आपको ये जो दिख रहा है आपको तीर का निशान, आपको इसको दबा देना है। ठीक है, देखो मैंने दबा दिया। अब यहाँ पर आप कुछ नाम भी लिख सकते हैं। तो देखो मेरा ये पहले से लिखा हुआ है, मैं नाम नहीं लिखूँगा, आप अगर चाहेंगे तो लिख लेना। अब जो है देखो, ये सेव का जो बटन है इसको दबा देना है। देखो सेव भी हो गया और देखो मेरे मोबाइल के अंदर आ भी गया। देखो तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और सब्सक्राइब करने के बाद में जो घंटी का बटन आता है उसको भी दबा दीजिए। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपका दोस्त भी इस जानकारी से अपना नाम का रिंगटोन बना सके।